परम श्रद्धेय योग प्रेमियों, सुबह की वेला में सभी का अभिनंदन। आज का दिन आप सभी के लिए शुभ हो। बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है। तकरीबन 80-90% लोगों को जुखाम और खांसी की शिकायत बन जाती है इन दिनों में। तो आइए, जब हमारी नाक रुक जाती है तो हमें जो है भस्त्रिका करना चाहिए। तो इस प्रकार से मुंह बंद रहेगा और नासिका से ही सांस को खींचेंगे और नासिका से ही हम खींचेंगे ताकि हमारी नाक सारी साफ हो और हमारा सारा मस्तिष्क साफ हो जाए। तो किस तरीके से करेंगे? और इस प्रकार से हमने नासिका साफ हो गई, मस्तिष्क सारा खुल गया। तो अब करेंगे थोड़ा सा अनुलोम विलोम। तो दोनों हाथों की उंगलियों को अंगूठा के साथ वाली को पर्वत भाग पर लगाएं और अंगूठे से जो है राइट नासिका को खींचें, बंद करें और लेफ्ट नासिका से सांस को खींचें। और राइट नासिका से सांस को छोड़ें। इसी प्रकार से अब राइट नासिका से सांस को खींचेंगे। लेफ्ट नासिका बंद रहेगी, मुंह बंद रहेगा। पूरे सांस को भरें, जितना हो सके सांस को भरें, पेट को अंदर जाने दें, कमर सीधी। और राइट नासिका को बंद करते हुए लेफ्ट नासिका से सांस को छोड़ें। शरीर को हल्का करते जाएं। इसी क्रम को करेंगे 11 बार। और इस प्रकार जो है आप देखेंगे कि हमने पहले भस्त्रिका किया, फिर अनुलोम विलोम किया, और अब जिन्हें साइनस की बीमारी है, जिनकी नाक की हड्डी बड़ी हुई है, उसके लिए बहुत ही रामबाण है। तो आइए किस प्रकार से करेंगे? दोनों हाथों को ऊपर ले जाएं और तीनों उंगलियों को बंद करें हथेली पर, अंगूठे से दबाएं और अंगूठे के साथ वाली उंगली अकेली रहेगी सीधी। और अब लाएं नासिका पर, मुंह बंद, और दोनों उंगलियों से नाक को रगड़ें। मुंह खुला हुआ, पोस्चर खराब होगा मुंह का, होने दो। खूब अच्छी तरीके से जितना हो सके नाक को रगड़ें दोनों उंगलियों से। और जब उंगली गर्म हो जाए, नाक भी गर्म हो जाए, तो आँखों की पलकों के नीचे से जो है ऊपर को ले जाएं। आँखों को बंद रखें। गरम गरम उंगलियों को आँखों की पलकों पर फेरें। देखें कितना आनंद आएगा। और फिर एक बार कर लें इसी तरीके से। और फिर दोनों भौं को अच्छे से दबाएं। इनकी जो है एक्सरसाइज होगी भौं की। इसी प्रकार से जो है करते रहें। सर्दी के मौसम में ये बहुत ही रामबाण व्यायाम है हमारे नाक के लिए। तो आइए, आज के लिए इतना ही काफ़ी। आप लोग सब इसे करके देखें। यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसको करें, औरों को भी बताएं।